मौसम चाहे कोई सा भी हो, लेकिन सर्दी जुकाम आपका पीछा नहीं छोड़ता। मौसम में हल्का सा बदलाव आपकी सेहत को हिला कर रख देता है। लेकिन अगर सर्दियों के मौसम की बात की जाए तो सर्दी में हर इंसान खांसी जुकाम साथ ही गले की खराश से बेहद परेशान नजर आता है, जिससे निजात पाने के लिए केमिकल युक्त दवाइयों का सेवन करना शुरू कर देता है। लेकिन आज हम आपको इस वीडियो के जरिए बताएंगे कि आप घर बैठे कैसे अपने सर्दी जुकाम की समस्या को पल में दूर कर सकते हैं। इसके लिए आपको जो काढ़ा बनाना है वह चीजें आपको घर के किचन में आसानी से मिल जाएगी। इसके लिए आप एक चुटकी भर हल्दी लें, अदरक का छोटा सा टुकड़ा, 1 कप के बराबर पानी, करीबन 1 चम्मच के बराबर शहद और मुलेठी को लेना ना भूलें। इसके लिए आप सबसे पहले एक बर्तन में पानी को लेकर गर्म कर लें। अब आप उसमें हल्दी, तुलसी के कुछ पत्तों को डालकर अच्छे से उबाल लें। उसके बाद आप इसमें उबले हुए पानी को उतार कर उसमें शहद को डालें। लेकिन अगर आपको गले में खराश है तो आप उसमें मुलेठी के पाउडर को मिला सकते हैं। इसका सेवन करने से आप खांसी जुकाम और गले की खराश को पल में दूर कर सकते हैं। साथ ही आपकी सेहत के लिए काफी बेहतरीन काढ़ा होता है। क्यूरन हेल्थ डेस्क से रानी की रिपोर्ट।